तो होंगे ही ना, मेरे पिताजी दूसरे जंगल से जो लाए हैं मेरे लिए। बहुत महंगे होंगे ना कपड़े? हाँ, ये महंगी है, लेकिन मुझे पता है कि तुम जैसे गरीब लोग इतने महंगे कपड़े नहीं ले सकते। हम क्यों नहीं लेंगे? मेरे पिताजी मेरी हर ख्वाहिश पूरी करते हैं। अगर मैं कहूँ तो वो मेरे लिए ऐसे ही कपड़े खरीद देंगे। अरे जाओ, तुम्हारे पिताजी ठहरे गरीब, उनकी इतनी औकात नहीं है कि वो इतने महंगे कपड़े खरीदें। मुनमुन